बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामाज कलेक्शन में आपको बहुत बहुत खुश आमदीद करते हैं और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अपने घरों में और अपनी पूरी फैमिली के साथ खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज की ये वीडियो इमरान अशरफ के अपकमिंग न्यू ड्रामा सीरियल चौधरी एंड सन्स के बारे में बनाई गई है। तो इस ड्रामा सीरियल के बारे में जानने के लिए बढ़ते हैं हमारे इस वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम ड्रामा सीरियल के रिलीज डेट की बात करें तो ये ड्रामा सीरियल हमें रमज़ान पिले में देखने को मिल सकता है। तो जब से रमज़ान पिले में चलने वाले ड्रामा सीरियल सुपर हिट हुए, यानी कि चुपके इश्क जलेबी, तो तब से काफ़ी चैनल्स की तैयारियां चल रही हैं कि उन्हें भी रमज़ान पिले में काफ़ी अच्छे सीरियल चलाने चाहिए। तो ये ड्रामा सीरियल भी हमें रमज़ान पिले में देखने को मिल सकता है। इस ड्रामा सीरियल का जो नाम है वो होने वाला है चौधरी एंड सन्स। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में आपको इमरान अशरफ, आयजा खान लीड रोल अदा करते हुए दिखाए जाएंगे। तो इमरान अशरफ भी रांझा कर दे ड्रामा सीरियल में काफ़ी अच्छी एक्टिंग कर चुके हैं और आयजा खान भी चुपके ड्रामा सीरियल में काफ़ी अच्छी एक्टिंग कर चुकी है। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि ये कैरेक्टर इन दोनों में काफ़ी अच्छा सूट करेगा, क्योंकि इस ड्रामा सीरियल की जो स्टोरी है वो कॉमेडी होने वाली है। ड्रामा सीरियल की जो राइटर है वो है असमा अकरम चौधरी और इस ड्रामा सीरियल के जो डायरेक्टर है वो है सैयद वजाहत अली। तो काफ़ी अच्छा ड्रामा सीरियल है। बाकी आप बताएं कि ये ड्रामा सीरियल आप किसके लिए देखेंगे, इमरान अशरफ के लिए, आयजा खान के लिए, या इस ड्रामा सीरियल की जो राइटर है असमा अकरम चौधरी आप उसके लिए देखेंगे। तो आप अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कर देना। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले हर न्यू लेटेस्ट ड्रामा के अपडेट आप तक पहुँचते रहे। तो नाज़रीन, वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वक्त के लिए हमें दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।